गाइस, आपको हम वेलकम करते हैं अपने कुकिंग चैनल में। तो आज हम आते हैं नमक में। इसे नमक में हम भूनेंगे। आज आग जल चुकी है, सिनेमैटिक शॉट्स भी आपने देख लिए होंगे। तो बस आज ही कुकिंग की रेसिपी है और आज हम शाउट आउट देंगे रज़ा प्रोडक्शन को। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो हमने नमक ले लिया, काला नमक। आग को कंटिन्यूसली हमें जलाना पड़ रहा है तो इसलिए थोड़ी प्रॉब्लम आएगी। तो ये मैंने पास है बनाती जो यूज़ करते हैं पठान अक्सर। और ये काला नमक है, इसे हमने कर लिया है गरम कढ़ाई में। तो चलिए आगे वीडियो कंटिन्यू करते हैं। तो हम आपको मैजिक करके दिखाते हैं। तो ये आपने कमेंट से बताना कैसा लगा मैजिक। चलिए हम इसमें अभी डालेंगे कौन को। तो जादू देखिए, 2 3 हम इसको फायर में डालने के लिए रेडी हैं। हल्का आपने नमक इसके ऊपर डाल देना। इस वक्त हमारी में पड़ रहा है तो इस पे भी लाइक्स आने चाहिए। 40 लाइक्स की एम करते हैं। और ये देखिए हमारी आंखों से आंसू भी निकल रहे हैं। माइंड ना करें, जो एरोप्लेन उड़ा उसका भी माइंड ना करें। या फिर ये अब थोड़ा टाइम लगेगा तो थोड़े टाइम के लिए हम इसे छोड़ दें। डिश आउट कर ली है। चलिए तो इसकी शक्ल देख के आपने कमेंट करना है।